एवरीवन, होप यू आर ऑल फाइन। और आज जनाब मैं बना रही हूँ चिकन कढ़ाई। ठीक है। और यहाँ पर जो है ना वो ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया, उसमें थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा छोटा सा और 2-3 लौंग डाले हैं। जिस टाइम इसका फ्लेवर ऑयल में ऐड हो जाएगा तो फिर मैं इसमें चिकन जो है ना वो ऐड कर दूंगी। ये मैं चिकन ऐड कर रही हूँ। ठीक है, हम ना चिकन को अच्छे से कुक कर लेंगे यहाँ तक कि इसके ऊपर ना हल्का हल्का सा गोल्डन गोल्डन सा कलर आ जाए और चिकन अच्छे से ना फ्राई हो जाए। यहाँ पर देखिए हल्का हल्का सा जो है ना वो गोल्डन सा कलर चिकन के ऊपर आना शुरू हो गया। मैं एक वीडियो उठा लूँ और आपको थोड़ी सी दिखा दूँ। ये देखें, ये ठीक है। तो इस तरह से ना आपने इसको थोड़ा सा कलर आने तक का इसको फ्राई करना है। ऑयल थोड़ा सा कढ़ाई में ज़्यादा ही जाता है, बाद में बेशक आप इसको निकाल लें, लेकिन अच्छा सा ना एक दफ़ा ये फ्राई हो जाना चाहिए चिकन। ठीक है, अब इसमें ना मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी। ठीक है, ताकि चिकन जो है ना वो हमारा फीका फीका सा ना हो। ठीक है, उससे मजीद जो है ना कुकिंग प्रोसेस तेज हो जाता है। चाहे आप प्याज में डालें नमक, चाहे आप चिकन के ऊपर ऐसे थोड़ा सा छिड़क दें और वो उसको फ्राई करें तो जल्दी से ना उसके ऊपर कलर भी आ जाता है। ठीक हो गया। तो अब एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ इस स्टेज पे ना, क्योंकि हम लोग हैं देसी लोग, तो हमें जब ग्रेवी ना होना सारे को मज़ा नहीं आता। तो मेरे फाइनली चॉप किया हुआ प्याज जो है ना वो भी इसी स्टेज में ऐड करना है, ताकि जब तक मेरा जो ये चिकन है ना वो फ्राई होता है तो साथ में प्याज भी जो है ना उसका भी कच्चापन जो है ना वो खत्म हो जाए और वो भी अच्छे से जो है ना वो कुक हो जाए। राइट, तो ये हम ना 2-3 मिनट और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। उसके बाद फिर मैं इसमें जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट ऐड करूंगी। अच्छा, जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट आपने ऐड करना है ना जब कोशिश करेंगे फ्रेश होकर, नहीं है तो फ्रीजर वाला यूज कर लें। साथ ही आपने टमाटर इसमें ऐड कर देने हैं। ये नहीं वेट करना कि इसको थोड़ा सा कुक करें, थोड़ा सा फ्राई करें फिर नहीं वो। ठीक है, आपने देखिए मैंने जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट ऐड किया ना, और साथ ही जो है ना ये टमाटर छिलके के साथ हाफ कट करके ना इसमें आपने डाल देना है। ठीक है, और ये इससे जो पानी निकलेगा इससे चिकन भी हो जाएगा और इससे ये जो बाद में ना स्किन हम रिमूव कर देंगे थोड़ा सा कुक होने के बाद ना। अब चलते हैं ज़रा स्पाइसेस की तरफ। ठीक है, तो स्पाइसेस में हम ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। ठीक है, और थोड़ी सी हम सूख मिर्च पाउडर डालेंगे, लाइक हाफ टी स्पून। अच्छा, ये मसाले जो है ना हम अपनी टेस्ट अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ में खुश धनिया पिसा हुआ 1 खाने का चम्मच, 1 टीस्पून, सॉरी 1 टीस्पून। अच्छा, अब मैं ना इसको अच्छे से कर लेना है मिक्स। चले, अब इसको अच्छे से कर लेना है मिक्स और ज़रा सा पानी, क्योंकि जब तक कि टमाटर पानी अपना रिलीज करेंगे ना उस टाइम तक चिकन जो है ना वो नीचे लगना शुरू हो जाएगा। तो बेहतर ये कि थोड़ा सा पानी आप इस पर डालें, थोड़ा सा पानी बस। अब आपने ना इसको हल्का सा पानी लगा दिया हमने इसको। ठीक है, और चिकन का आप देखेंगे कितना खूबसूरत सा जो है ना गोल्डन कलर आया हुआ है, ये देखिए। ठीक है, तो इस तरह ये ज़रूर आपने करना है इसको बनाते वक्त। और अब आपने जो है ना उसको ढक देना है ताकि जो है टमाटर है वो सॉफ्ट हो जाए और उसके ऊपर से इजीली स्किन रिमूव हो जाए। अब जो है ना हमने स्किन जो है टमाटरों की वो रिमूव कर देनी है। ठीक है, और क्योंकि टमाटर हमारे काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं, स्किन आपने निकाल लेनी है। और फिर जो टमाटर होंगे ना उनको हम थोड़ा थोड़ा चम्मच की मदद से मैश कर लेंगे स्किन निकालने के बाद। कुछ इस तरह से देखिए, बिल्कुल आराम से रिमूव हो रही है स्किन। ठीक है, सारी हम रिमूव कर लेंगे और उसके बाद अभी इसमें कुछ सीक्रेट स्पाइसेस जाएंगे जो इसको बहुत मज़े का फ्लेवर देंगे। अच्छा, इसमें हल्दी नहीं जाती, बिल्कुल हल्दी आपने नहीं ऐड करनी। ठीक है, 2 मसाले मैंने बताया ना बस वही ऐड करना है। अच्छा, मैंने जो है ना यहाँ पे रिमूव कर लिया काफ़ी, क्योंकि मुझे नजर आया तो मैं निकालूंगी बार। मुझे ये लग रहा है कि मैंने कर दिया। देखिए चम्मच की मदद से ना आपने ऐसे ऐसे करके जो टमाटर है ना वो सॉफ्ट हो चुके हैं उनको आपने बस मैश कर लेना है इस तरह करके। ये जो फ्लेवर आता है ना वो कमाल का आता है। ठीक है, चॉप करके भी डाले जा सकते हैं टमाटर, लेकिन आई फील कि ये इस तरह टमाटर डालने से ज़्यादा मज़े का टेस्ट आता है। ठीक है, और देखिए मेरा स्टैंड इधर पड़ा रखी चले अभी भी मेरा गला नहीं ठीक, मुझे समझ नहीं आ रही मेरे गले के साथ क्या हो गया है। इस तरह करके आपने अच्छे से इसको मैश कर लेना है और देखिए कितना खूबसूरत सा कलर जो है ना वो हमारी चिकन कढ़ाई को आ रहा है। ठीक है, अभी इंशाल्लाह जब मैं इसको फाइनल रेडी करके दिखाऊंगी ना आप देखना बहुत ज़बरदस्त इसकी लुक होने वाली है इंशाल्लाह। वो हमारा गल चुका है। ठीक है, और अब हमने क्या करना है, हम इसमें थोड़ी सी योगर्ट जो है ना वो फेंट के डाल देंगे, तकरीबन 2 से 3 खाने के चम्मच। ठीक है, ये मैंने योगर्ट डाल दी इसमें और आपने इसको जल्दी जल्दी जो है ना वो मिक्स करना है। ठीक है, और फ्लेम अब थोड़ा सा लो करेंगे और उसके बाद आप हाई कर देंगे। ठीक है, एकदम आपने हाई नहीं करना क्योंकि वो फिर योगर्ट की गुठलियाँ सी बन जाती हैं। पहले हम लो करें और फिर जैसे ही वो मिक्स होने लग जाए तो आपने फिर फ्लेम को हाई कर देना। मैंने हाई स्पीड कर दी इसकी फ्लेम की। और अब आपने इसके अंदर जो है ना वो ज़ीरा, ठीक है, साबुत ज़ीरा, ये आधी चम्मच ऐड कर देनी है। और साथ में जनाब आपने मोटी मोटी क्रश हुई ना काली मिर्च, इसका जो टेस्ट आता है ना ये देखेंगे इस तरह, ये आपने इसके अंदर ऐड कर देनी है काली मिर्च। ठीक है, इसका बहुत मज़े का फ्लेवर कढ़ाई में आता है। सभी रेस्टोरेंट में जो है ना इसमें कढ़ाई में ज़रूर काली मिर्च जो है ना वो ऐड की जाती है। ठीक हो गया, साथ ही जो है ना ये सब्ज़ मिर्चें हम ऐड कर देंगे कट लगाकर। ठीक है, और फ्लेम जो है ना अगेन हम थोड़ा सा लो कर देंगे ताकि मसाला जो है ना इन मिर्चों के अंदर अच्छे से जब हो जाए। आपने ना ऐसे दबाना है तो मसाला उसके अंदर खुद ब खुद चला जाएगा। जब आपने ना ऐसे दबाना है तो मसाला उसके अंदर खुद ब खुद चला जाएगा। ठीक है,
ग्रेवी के लिए जो है ना वो मैंने हाफ कप पानी ऐड किया है और बस 1 मिनट कुक करूँगी और फिर इसको फ्लेम बंद कर दूँगी और इसको ढक दूँगी। ठीक है।